Hello students, how are you all? Hope to be fine. Children, I am Poonam Prasad, your social science teacher. Today I am with your first chapter, that is called as power sharing of your subject political science. Children, before I would like to start with the chapter, I would like to give you a very small description about the chapter. In this chapter, we have to go for first definition of power sharing. Second, we have to learn the two case studies of respective Belgium and Sri Lanka. The third, why power sharing is desirable. And the fourth one is called as different forms of power sharing. So the chapter is, I am dividing the chapter into the four section, right children? So we find out the first one, and the first one is called as definition of power sharing. Before I would like to go for the definition of power sharing, ek chota sa example lete hain. Wo example kya hai? Let's see. Children, suppose aapki class mein 45 students are there. How many students? 45 students. And out of this, out of these, 13 are girls and 32 are boys, right? 3, 5, that is 45, right? Agar hum dekhen, to who are more in number, that is the boys. The boys are more in number, okay? 32 is more in number. Agar main ye sochu ki class mein boys are more and they put the dominance over if the boys are more, to main isi boys section mein se ek monitor ko banau. To I am making a monitor from the boys section. To kya chances ho sakti hain? Ye ho sakti hain ki girls satisfied na ho mere decision se, aur ho sakta hai girls aur boys mein conflict arise ho, kyunki maine गर्ल्स को कोई भी पावर्स नहीं दी. गर्ल्स अपनी परेशानियों को, अपने प्रॉब्लम्स को किसके सामने शेयर करेंगे? तो इस तरीके से बॉयज जो है वो अपनी मनमानी कर सकते हैं. अगर मैंने ये कहा एज अ वुमन, मैंने ये सोचा कि ओके फाइन, मैं सिर्फ गर्ल्स को ही दूं, है ना, मॉनिटरशिप के लिए, तो बॉयज कहेंगे कि मैडम इज गोइंग फॉर द पार्शियलिटी. तो यहां पर क्या होगा? दो इसमें भी बॉयज कंफ्लिक्ट अराइज या बॉयज क्वेश्चन अराइज करेंगे, और चांसेस हो सकती है कि उस पूरे क्लास की यूनिटी जो है, जो बिटवीन बॉयज एंड गर्ल्स की यूनिटी है, उस क्लास की हैम्पर हो, और उस क्लास में होने वाले फंक्शंस जो है, चाहे वो स्टडी से रिलेटेड है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, वो अब स्टूडेंट्स अपने पूरे एंथुसियाज्म से नहीं करेंगे. तो कंडीशन क्या होगी? कंफ्लिक्ट अराइजेस बिटवीन द टू सेक्शंस ऑफ द सेम क्लास, राइट? अब ये प्रॉब्लम तो अराइज हुई. एज अ क्लास टीचर मेरी ड्यूटी क्या है? मेरी ड्यूटी है कि अपने क्लासेस में होने वाले कंफ्लिक्ट को रिड्यूस करना. तो मैंने रिड्यूस किससे किया? मैंने रिड्यूस किया एक गर्ल सेक्शन का और एक बॉय सेक्शन के मॉनिटर्स, यानी आई एम हैविंग वन मॉनिटर ईच फ्रॉम द टू सेक्शंस, वन फ्रॉम द गर्ल्स एंड वन फ्रॉम द बॉयज. और इस तरीके से मेरे पास दो मॉनिटर्स हो गए और दोनों मॉनिटर्स अपने ड्यूटीज को बखूबी कर रहे हैं. इस तरह से एक छोटा सा एग्जांपल दिया, मेरा जो पूरी क्लास है वो प्रॉपरली यूनिफाइड है और उसमें जो भी एक्शंस और रिएक्शंस होंगे वो पूरा यूनिटी और इंटीग्रेशन के साथ होगा और प्रॉपर पावर शेयरिंग हो रही है. इज दैट क्लियर चिल्ड्रन? सो एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको बताया वॉट इज पावर शेयरिंग, राइट बेटा? नाउ अब हम आएंगे डेफिनेशन ऑफ पावर शेयरिंग. तो आप लोग अपनी कॉपीज को उठा लीजिए और उसमें आप आंसर नोट करिए. माय क्वेश्चन इज व्हाट इज पावर शेयरिंग. ओके चिल्ड्रन, सो द क्वेश्चन इज डिफाइन पावर शेयरिंग. डिफाइन पावर शेयरिंग मींस व्हाट? इट इज अ मैकेनिज्म of sharing the responsibilities for decision making and political action. Again I am saying,
It is power sharing is what? It is a mechanism of sharing the responsibilities among different group of the people, among different levels of the government, among different organs of the government, in the decision making and political actions. Children, power sharing is very much important in terms of democracy. Democracy or power sharing ko janne ke pehle hum log baat karenge do case studies ke, right? What is the interlink between the democracy and power sharing? Yeah, why power sharing is very much needed in democracy? Before that, I would like to go for the two case studies. Jaise hum logon ne pehle bhi baat ki thi ki do case studies relate hai aapke is chapter mein. The one is called as Belgium and another one is called as Sri Lanka. So it is known as the ethnic composition of Belgium. Ethnic का मतलब क्या होता है? Ethnic is a social division which is having a shared culture. It means a social division of a country having a shared culture. This is what we called it as ethnic. So let's we talk on the ethnic composition of Belgium. Children, अगर हम Belgium country के बारे में जाने तो बेल्जियम का एक ज्योग्राफिकल सिनेरियो मैं आपको बता दे रही हूँ. कॉन्टिनेंट की बात करें तो बेल्जियम इज अ वेरी स्मॉल कंट्री ऑफ द कॉन्टिनेंट यूरोप. इट्स कैपिटल इज ब्रुसेल. द पॉपुलेशन इज अप्रोक्सीमेटली 1 करोड़, वेरी लेस इन नंबर. हमारे कंट्रीज के बहुत सारे स्टेट्स हैं जिनकी पॉपुलेशन बेल्जियम से बहुत ही ज्यादा है. ठीक. द नेक्स्ट इज इट्स ज्योग्राफिकल लोकेशन. A Belgium country surrounded by Germany, France, Luxembourg and Netherlands. आप लोगों की इसके कैपिटल्स के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि इस पर क्वेश्चन आ चुका है कि वो चार कंट्रीज के नाम बोल रहे हैं कि द ज्योग्राफिकल लोकेशन ऑफ बेल्जियम इज वॉट. फ्रांस, जर्मनी. वॉट इज द कैपिटल ऑफ फ्रांस? दैट इज पैरिस. जर्मनी, बर्लिन. Luxembourg, that is the same Luxembourg है. और नीदरलैंड की जो है that is called as your Amsterdam, right? आपका जो first mark, 1 marks के questions है, मैं उस 1 mark के question का एक gist आपको बता. Okay children, हम लोगों ने ethnic composition के बारे में पता हम लोगों ने ethnic composition का ethnic का definition पढ़ा, right? अब हम लोग बात करेंगे फर्स्ट केस स्टडी एंड दैट इज कॉल्ड एज योर एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम. पहली वाली क्लास में मैंने आपको बताया था कि बेल्जियम कॉन्टिनेंट यूरोप का एक छोटा सा कंट्री जहां पे मात्र कुछ 1 करोड़ के आसपास की उसकी जनसंख्या, लेकिन कुछ ऐसा जरूर हुआ है जिसके वजह से उसको एज अ केस स्टडी के तौर पर रखा है हमारी किताब ने, यानी हमारी सिविक्स की बुक ने. चिल्ड्रन, क्या है वहां पे? अब हम बात करेंगे पाई चार्ट की. एथनिक कॉम्पोजिशन ऑफ बेल्जियम, अगर हम इस पाई चार्ट को ध्यान से देखें तो इस पाई चार्ट में 59% जो पीपल है, 59% वो कौन से पीपल है? डच स्पीकिंग पीपल. वो कौन है? डच स्पीकिंग पीपल. और वो कहां पे रहते हैं? फ्लेमिश रीजन में. कहां पे रहते हैं? फ्लेमिश रीजन. अगर हम बात करें 50% और ये है 40% फ्रेंच स्पीकिंग पीपल. जो पॉपुलेशन है उसका 40% क्या है? फ्रेंच स्पीकिंग पीपल है. वो कौन से रीजन में रहता है? दैट रीजन इज कॉल्ड एज वलोनिया रीजन, राइट. एंड 1% इज जर्मन स्पीकिंग पीपल. 1% इज जर्मन स्पीकिंग पीपल. अगेन आई एम सेइंग 59% डच स्पीकिंग जो कि रीजन है फ्लेमिश, 40% फ्रेंच स्पीकिंग वलोनिया एंड 1% इज जर्मन स्पीकिंग. कई बार बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, वो फ्रेंच में फ्लेमिश लिख देते हैं और डच में वलोनिया. तो इसको ध्यान रखने के लिए थोड़ा सा ट्रिकी ये आप लोग कर लीजिएगा, एफ इज नॉट इक्वल टू एफ, यानी फ्रेंच इज नॉट इक्वल टू फ्लेमिश रीजन. तो अगर फ्रेंच फ्लेमिश का नहीं है तो फ्रेंच फ्लेमिश किसका है? दैट इज द डच स्पीकिंग. और फ्रेंच का क्या है? दैट इज वलोनिया रीजन. इज दैट क्लियर? ओके. द पॉपुलेशन of Belgium is divided into 3 main categories. 1 Dutch, 2 French and 3 Germany. German, right? अब इसको ध्यान से देखते हुए इसको observe करिए और ये देखिए कि इस
पाई चार्ट में हिडन क्या है, इस पाई चार्ट में हिडन ये है कि दैट द डच पीपल जो है दे आर समवेयर समहाउ मेजोरिटी, दे आर मोर इन नंबर, सो दे पुट द डोमिनेंस ओवर द एंटायर कंट्री ऑफ बेल्जियम, राइट। अब प्रॉब्लम अराइजेस वेयर, अब इसी का कैपिटल की तरफ चलते हैं, कैपिटल इज ब्रुसेल्स। अगर हम ब्रुसेल्स को देखें तो ब्रुसेल्स में जो पाई चार्ट शो कर रहा है वो 80% लोग क्या है, दैट इज फ्रेंच स्पीकिंग एंड द पीपल आर रिच एंड पावरफुल। कहां पे? ब्रुसेल्स द कैपिटल ऑफ बेल्जियम, यहां पे 80% क्या है, फ्रेंच स्पीकिंग पीपल है और 20% कौन है, डच स्पीकिंग पीपल। दोनों का एक कंपैरेटिव देखिए कि पूरे कंट्री में डच आर मोर इन नंबर्स, दे पुट डोमिनेंस, एंड ब्रुसेल्स में 80% आर फ्रेंच, दे आर रिच एंड पावरफुल, दे हैव देयर ओन गवर्नेंस, और ये इस तरह से क्या कर रहे हैं, दे पुट द प्रेशर ओवर द डच स्पीकिंग पीपल, पुट डोमिनेंस ओवर द डच स्पीकिंग पीपल, और इन दोनों कंडीशंस के वजह से क्या हुआ, कंट्री में कंफ्लिक्ट अराइज हुई। कंफ्लिक्ट अराइज हुई इज ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 1950 to 1960। The entire country was under the intense tussle between these two communities, Dutch speaking and French speaking people. Okay children, now we have moved towards more to see or to learn more in case study 1, that is your Belgium case study. हम लोगों ने सिर्फ इतनी composition के बारे में पढ़ा, Belgium, Belgium और Brussels, जो कि capital है किसकी, Belgium की। बेल्जियम का जो एथनिक कॉम्पोजिशन, थोड़ा सा मैं वापस से ब्रीफली कर दे रही हूँ, 59% डच स्पीकिंग जो फ्लेमिश रीजन में रहते थे, 40% फ्रेंच स्पीकिंग जो वलोनियन रीजन में रहते थे, 1% जर्मन स्पीकिंग पीपल, इज दैट क्लियर। और ब्रुसेल्स में जो कि कैपिटल थी उसमें इंटायरली एक डिफरेंट सिनेरियो था, जिसमें कि 20% वो डच स्पीकिंग थे, जो कि स्टेट कंट्री में बिल्कुल रिलेटिवली देवर मोर इन नंबर्स, हाई नंबर और मेजोरिटी में थे, और 80% जो था वो कहाँ पे था, दैट इज योर 80% कौन थे, वो फ्रेंच स्पीकिंग थे, इज दैट क्लियर, वो रिच भी थे और पावरफुल भी थे। अब रीजंस बिहाइंड द कंफ्लिक्ट, ठीक है, फर्स्ट केस स्टडी का है बेटा ये, रीजंस बिहाइंड द कंफ्लिक्ट। The majority, the minority French speaking community was relatively rich and powerful where? In Brussels, right? Dutch speaking community who got the benefit economic development and education was very much unhappy in Brussels. During Brussels, tensions bahut zyada thi, jahan ek taraf economic development mein variation, jobs mein variations, preferentials thi cheeze dono communities ko leke, to iske wajah se kya hua ki kahin na kahin दोनों कम्युनिटीज एक दूसरे से डिससेटिस्फाइड थे, और यही कारण था एक कन्फ्लिक्ट का, एक टसल का, और ये टसल चला तकरीबन 1950s to 1960, 10 सालों तक चला, और जिसके वजह से क्या हुआ, जो कंट्री थी वो अंडर द ग्रिप ऑफ द इंटेंस टसल। ड्यूरिंग 1950s and 1960s द टू कम्युनिटीज ग्रुप दे वर लेड टूवर्ड्स क्रिएटिंग अ you can say tensions between the Dutch and speaking people community, when during the period of 1950s and 1960s. सबसे ज्यादा problems कहां पे थे, Brussels पे, क्योंकि जो Dutch speaking people थे, मैं दोबारा बोल रही हूं, वो more वो बहुत कम थे as compared to French people, right बेटा। अब क्या सरकार ने उन लोगों को लड़ने दिया या उस लड़ाई को सॉल्व किया, क्योंकि हम कहते हैं ना कि हम अपने बच्चे अपने परिवार में लड़ते रहते हैं, तो सबसे बड़ी ड्यूटी किसकी होती है, बड़ों की। तो एक कंट्री का बड़ा कौन होता है, दैट इज द गवर्नमेंट। तो क्या गवर्नमेंट ने अपना काम किया या गवर्नमेंट ने अपना काम, उन्होंने कुछ क्या किया, एक्चुअली द क्वेश्चन अराइजेस कि क्या गवर्नमेंट देखती रही इस कंफ्लिक्ट को, या गवर्नमेंट ने चलने दिया इस कंफ्लिक्ट को, या गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे मेथड्स को यूटिलाइज किया, या इनोवेटिव आइडियाज दिए, या कुछ ऐसे आइडियाज दिए जिसके वजह से वो जो कंट्री है वो उस कंफ्लिक्ट को रोक सका।
बिल्कुल, ड्यूरिंग द पीरियड फ्रॉम 1970s टू 1993, ध्यान दीजिएगा इन ईयर्स को, 1970s टू 1993, बेल्जियम कॉन्स्टिट्यूशन, जो बेल्जियम कॉन्स्टिट्यूशन था वो फोर टाइम्स अमेंडमेंट हुआ, और उस अमेंडमेंट में क्या निकल कर आया, द रिजल्टेंट वॉज बेल्जियन मॉडल, द रिजल्टेंट वॉज बेल्जियन मॉडल. सो बेल्जियम रीडर दे रिकग्नाइज्ड द एक्सिस्टेंस ऑफ रीजनल डिफरेंसेस एंड कल्चरल डाइवर्सिटीज. उनको पता था कि कंट्री में उस वक्त के हालात कैसे हैं, क्या है. बिटवीन 1970s टू 1993 दे हैव अमेंडमेंट देयर कॉन्स्टिट्यूशंस फोर टाइम्स. कब क्वेश्चन आता है, वन टाइम, टू टाइम, थ्री टाइम, सो फोर टाइम्स, सो दैट दे कैन वर्क आउट द अरेंजमेंट्स दैट वुड इनेबल एवरीवन टू लिव इन अ हार्मोनियस मैनर इन अ टुगेदर विद टुगेदरनेस विद इन अ कंट्री. इट मीन्स जो गवर्नमेंट थी उसकी उसकी मंशा क्या थी कि ये कन्फ्लिक्ट को हटा के पूरे कंट्री में कुछ हम ऐसा लागू करें जिसके वजह से लोग एक दूसरे से द्वेष छोड़ सौहार्दपूर्ण वातावरण में रह सके, पीसफुल रहे, हार्मोनियस मैनर में रहे, हर कोई खुश रहे, बेसिकली हर कम्युनिटी सेटिस्फाइड हो. दिस अरेंजमेंट वॉज अडॉप्टेड, इट वॉज कंसिडर्ड एज वन ऑफ द इनोवेटिव आइडियाज फ्रॉम द साइड ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ बेल्जियम, और उसको हम लोग कहते हैं बेल्जियन मॉडल, वॉट वी कॉल इट एज अ बेल्जियन मॉडल. इज दैट क्लियर? सो वॉट इज बेल्जियन मॉडल, क्वेश्चन आता है, वॉट आर द डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ बेल्जियन मॉडल. एलिमेंट्स का मतलब उस बेल्जियन मॉडल में क्या है, वी हैव टू एक्सप्लेन इट. सो बेल्जियन मॉडल के एक्सप्लेनेशंस पे अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट, क्योंकि दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन है, इक्वल पार्टिसिपेशन ऑफ द कम्युनिटीज फ्रॉम इक्वल पार्टिसिपेशन ऑफ द लीडर्स फ्रॉम बोथ द कम्युनिटीज इन द गवर्नमेंट. कैसे, फॉर एग्जाम्पल पार्लियामेंट में एक, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने लिया एक गर्ल्स साइड के बच्ची को मैंने मॉनिटर बनाया एंड वन फ्रॉम द बॉयज साइड, तो दोनों को मिला दिया तो वो बन गया क्या, मॉनिटरशिप हुई, कन्फ्लिक्ट रिड्यूस हुआ. उसी तरीके से मिनिस्टर्स लेवल पे भी गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हुआ तो हुआ क्या, वन फ्रॉम द डच साइड, वन फ्रॉम द फ्रेंच साइड एंड वन फ्रॉम द जर्मन साइड, तो इस तरीके से जो कॉन्फ्लिक्ट था वो रिड्यूस हुआ. ठीक है, दूसरा जो था दैट नो कम्युनिटी कैन टेक अ डिसीजन यूनिलेटरली, कोई भी सिंगल कम्युनिटी कैन नॉट एबल टू टेक द डिसीजन यूनिलेटरली. जैसे कि हम कोई डिसीजन, हम घरों में भी डिसीजंस लेते हैं तो जो माता पिता आपस में बैठकर बड़ों की सलाह से, या अगर बड़े नहीं हैं तो आपस में बैठ के डिसीजंस लेते हैं. अगर कोई एक पर्सन लेता है डिसीजन तो वो क्या कहलाता है, डिक्टेटोरियल, है ना. समटाइम्स ऐसे हम लोग बोलते हैं कि पिताजी हमारे डिक्टेटोरियल है, क्यों है, क्योंकि सारे डिसीजंस वही लेते हैं. ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी एक सिंगल कम्युनिटी वो डिसीजंस नहीं ले सकती थी, डिसीजन लेने के लिए उसको दूसरे कम्युनिटी का सपोर्ट जरूरी था. बेल्जियम ने फ्रेंच वालों के एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट किया, और ब्रजल्स में फ्रेंच वालों ने बेल्जियम के एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट किया, और वहां पे इस अमेंडमेंट के बाद जो वे फोर टाइम्स अमेंडमेंट हुआ, और बेल्जियम मॉडल में जो थर्ड काइंड ऑफ कम्युनिटी बनकर आई, दैट थर्ड टाइम ऑफ गवर्नमेंट बनकर आई, दैट वॉज कॉल्ड एज कम्युनिटी गवर्नमेंट. थर्ड काइंड ऑफ गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हुआ जिसको हम लोग कहते हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट, जो कि डच, फ्रेंच, जर्मन स्पीकिंग पीपल जो कम्युनिटी ग्रुप्स थे उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती थी. वो प्रॉब्लम्स रिलेटेड थे उनके एजुकेशन से, उनके कल्चर से, उनके रिलीजन से रिलेटेड इश्यूज को वो लुक आफ्टर करती थी. और तो और जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर्स क्या थे, वो शेयर्ड हुए किसको, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को. इस तरीके से जो गवर्नमेंट था, जो बेल्जियम था, वो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से बन गया किसमें, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. और ये किसके वजह से हुआ, ये हुआ आपके बेल्जियम लीडर्स के वजह से. इज दैट क्लियर? यानी कि इस कंट्री में प्रॉपर पावर शेयरिंग के वजह से जो कन्फ्लिक्ट था अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप वो रिजॉल्व हुआ, और लोगों ने, लोग जो थे, कम्युनिटीज थी, वो प्रॉपरली एकोमोडेट हुई. इज दैट क्लियर चिल्ड्रन? ओके.